आर्टिका हाइब्रिड ये आइडियल स्पीड का प्रॉब्लम है और चलने में स्मूथ चलता नहीं है। आइए इसको देखते हैं स्टार्ट करके। कुंदन बाबू, हाँ स्टार्ट करके देखिए तो क्या प्रॉब्लम हो रहा है। आइडियल स्पीड का बोल रहे हैं कस्टमर और सही चलता नहीं है। अब एक्सीलेटर छोड़ दीजिए। छोड़ दिए हैं। एक्सीलेटर फास्ट हो रहा है और थोड़ा सा एक्सीलेटर तेज कीजिए। लीजिए एक्सीलेटर, छोड़िए। छोड़ दिए। आरपीएम डाउन जल्दी नहीं हो रहा है, जबकि चल के आया है। टेम्परेचर भी इसका हाई होगा। तो इसका थ्रोटल बॉडी को खोलिए कुंदन बाबू। ठीक बाबू, हाँ थ्रोटल बॉडी खोल दिए। हाँ खोल दिए। बाहर निकालिए और दिखाइए। दिखाइए, देख रहे हैं कचरा आराम से दिखाइए, ऐसे टेढ़ा करके। हाँ, पूरा कचरा से भरा हुआ। उधर उस साइड में दिखाइए, बहुत ज़्यादा कचरा है। देख रहे हैं किस तरह से वाटर फ्लाई में पूरा जाम हो गया है। इसको कुंदन बाबू पूरा साफ कीजिए। ठीक बाबू, हाँ पूरा स्प्रे मार के पूरा क्लीन कर दीजिए। ठीक है। पूरा वाटर फ्लाई को साफ कर दीजिए, उसके बाद में बाहर साफ करिएगा। पलट के भी पूरा मारिए। वो देख रहे हैं किस तरह से कचरा निकल रहा है। मारिए, देख रहे हैं मोबिल का गाद जैसा निकल रहा है कचरा। तो इस तरह से पूरा इसको क्लीन करना है। जैसे क्लीन कीजिएगा तो टोटल बॉडी का जो बटर फ्लाई लगा हुआ है, साइड साइड से गैपिंग दिखना लगेगा, तो समझ जाइए कि पूरा क्लीन हो गया। और ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है बटर फ्लाई पर, और नहीं तो कैलिब्रेशन आउट होने का दिक्कत होता है। तो आराम से इसको साफ कीजिए, वापस फिर लगाइए, पूरा क्लीन कर दीजिए कुंदन बाबू। ठीक है, देख रहे हैं। हाँ, पूरा कचरा तो पूरा भरा हुआ है एकदम, मोबिल जैसा निकल रहा है। पूरा ब्लैक पड़ जा रहा है। मारिए स्प्रे और मारिए, पूरा स्प्रे कीजिए, पूरा कचरे निकल रहा है। ठीक है, साफ कीजिए आराम से कुंदन बाबू। ठीक बाबू, हाँ थ्रोटल बॉडी पूरा क्लीन हो गया, पूरा क्लीन हो गया। दोनों साइड से। देखिए दोनों साइड से। चलिए इसको फिट कीजिए अब। ठीक पूरा टाइट कीजिए और उसके बाद स्टार्ट करके देखते हैं। ठीक है। हाय, थ्रोटल बॉडी पूरा कंप्लीट हो गया इधर, कंप्लीट। और टर्मिनल भी टाइट हो गया। हाँ अब जाइए इंजन को स्टार्ट कीजिए। अब इंजन का कंपन नॉर्मली जो था वो भी खत्म हो गया। अब मीटर तरफ देखते हैं, इसका आरपीएम का पोजीशन। अब देखिए आरपीएम, देखिए इसका पूरा अपना जगह पर आ गया। एक्सीलेटर लीजिए कुंदन बाबू, रेस कीजिए, छोड़िए, पूरा आराम से डाउन होकर के देखिए। अब आइडियल स्पीड इसका सही हो गया और कंपन भी सही हो गया। अब स्मूथ चलेगा ये। एक बार और बंद करके स्टार्ट कीजिए कुंदन बाबू। एक बार इंजन बंद कीजिए और बंद कर दिए। स्टार्ट कीजिए एक बार और। बस पूरा कंप्लीट हो गया। देख लीजिए, एक भी नोकिंग और कंपन नहीं है। देख रहे हैं ना, एकदम स्मूथ हो गया और कोई कैलिब्रेशन इसका आउट नहीं हुआ। कैलिब्रेशन आउट होता तो इंजन का आरपीएम फ्लक्चुएट करता, अप डाउन होता। एक बार और रेस कीजिए कुंदन बाबू, छोड़ दीजिए। देखिए कोई कैलिब्रेशन पर फर्क नहीं पड़ा है, एकदम इंजन स्मूथ हो गया। ठीक है भाई, फिर कुछ नया वीडियो मिलेगा तो मिलेंगे। फिर भाइयों बंधुओं को जोहार झारखंड।